बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 3 जुलाई जुम्मे के रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, किन किन इलाकों में बारिश के इम्कान है, आइए जानते हैं ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल की अपडेट के हवाले से। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में कहीं हल्की और कहीं मूसलाधार बारिश रिकॉर्ड की गई। अब बारिश का ये सिलसिला वस्ती और जनूबी पंजाब, शिमाली बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध के बालाई इलाकों की जानिब बढ़ रहा है। तमाम सूबों का तफसीलात जिक्र करें तो सबसे पहले बात करते हैं सूबे खैबर पख्तूनख्वा में चित्राल, देर, सवात, कोहिस्तान, शंगला, बोनीर, मनसरा, एबटाबाद, हरीपुर, मालाखन, बाजोड़, मंदी, खैबर और कज़ाई, पेशावर, चारसंद, मर्दान, सवाबी, नौशेरो, कोहात, करक, बन्नू, लकी मेवत, हिंकू, टांग, वज़ीरिस्तान, देरा इस्माइल खान में आंधी और गरज चमक और बारिश के इम्कानात मौजूद। सूबे पंजाब के हवाले से बात करें तो पंजाब में रावलपिंडी, मरी, गिरियाद, अटक, चकवाल, जलम, गुजरात, मंडी, बाउदीन, हाफिजाबाद, वज़ीराबाद, सरगोदा, खुशा, फैसलाबाद, लाहौर, कसूरा, ओकाड़ा, नारवल, सियालकोट, मुल्तान, खानेवाल, लोधरा, मुजफ्फरगढ़, राजनपुर, देरागाजी खान, मियावनी, बखर, लिया, चोंट, साहिवाल, ओटोबाटेक, सिंह समेत मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात मौजूद। सुबह सिंध में आज मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। तहम सखर, लालकना, जैकमाबाद, दादू, नौशेरा, फेरत और हैदराबाद में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कानात मौजूद। आइंदा 24 से 48 घंटों में इन मकानात में मज़ीद इजाफा होगा। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और इस्लामाबाद समेत शिमाली इलाकों में वक्फे से बारिश के सिलसिले जारी। महकमे मौसमियात के मुताबिक मुसलसल बारिशों के बाद बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, मरी, गिरियात और शिमाली मशरकी पंजाब में मकामी नदी नाले में तगियानी, लेट स्लाइडिंग और शहरी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा मौजूद। शदीद बारिशों और तेज़ हवाओं और से कुछ मकानात, सोलर पैनल्स और बिजली के खंभों और बिल बोर्ड्स और कमज़ोर तमीरात को नुकसान पहुँच सकता है और इसके लिए शहरी और किसान एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें। आप अपने इलाके का मौसम जानने के लिए कमेंट में अपने शहर का नाम ज़रूर लिखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मालूमात से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। इसके साथ मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नई अपडेट के साथ। अल्लाह हाफिज़।